गंदगी है, ये भी है मेन वजह। नई जानकारी के साथ जय हिंद। उसके बारे में जानकारी लेके आया हूँ। CRD बीमारी है जो कार्डियक रेस्पिरेटरी डिसीज़, जो एक सांस लेने की बीमारी है। ये मेरी मुर्गियों को हुआ है। इसमें मुर्गियाँ रहती हैं मेरी, अभी बाहर छोड़ रखा है मैंने, तो ये भी बाड़ा भी गंदा हो चुका है, तो इसको भी। नमस्कार किसान भाइयों, वेलकम बैक फिर से एक लंबे टाइम बाद मेरे यूट्यूब चैनल रोल ऑर्गेनिक फार्म चंडीगढ़। मैं आज एक नई जानकारी लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको CRD के रोकथाम के लिए और CRD का ट्रीटमेंट है वो कैसे करें आप करूँगा मैं, और दिखाता हूँ मैं। दोस्तों, एक मैंने इसके नीचे ढक के रखा है क्रेट में, जिसको CRD हो रखी है, जो मेरे को सुबह ही पता चला देखने में कि घर घर की आवाज़ और छींकने लगी थी मेरी मुर्गियाँ। और इसमें से एक ये है गर्दन वाला, इसको भी CRD हो रखा है। तो मैं इसकी जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट चालू करूँगा और इसके पिंजरे को साफ़ करूँगा। ये सारे एक ही साथ रहते हैं ताकि एक दूसरे को फैले ना, और मैं दवाई भी बताऊँगा कौन सी दवाई यूज़ में आएगी। तो चलिए चलते हैं। मैं सबसे पहले CRD की दवाई बताऊँगा आपको वीडियो में, और मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा लिख के कौन सी दवाई है CRD के लिए। और ये मेरे 3.5 महीने के पट्ठे हैं, जो देख सकते हैं आप। इसमें जो नंगी गर्दन वाला है उसको CRD हो चुका है, अभी हुआ है, कुछ समय हुआ है, तो कंट्रोल में आ जाएगी जल्दी। और एक इसके अंदर है जो मैंने ढक रखा है, इसको ज़्यादा हो रखा है थोड़ा, ये देखिए घर घर कर रही है, तो आशा करूँगा ये जल्दी इसका क्योर हो जाएगा। दोस्तों, इसकी CRD होने की वजह एक मेरे ये इनके बाड़े में जो ये भी है मेन वजह, और इसके अलावा कोई मेरे को वजह नहीं दिख रही है। तो मैं अपने किसान भाई को बताऊँगा कि मुर्गियों का बाड़ा और पिंजरा साफ़ रखें ताकि नई नई बीमारियाँ आगमन ना करें। मैं दवाई दिखाता हूँ आपको कौन सी दवाई है। दोस्तों, जिसका नाम है टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड, वाटर सोल्यूबल है। ये 100 ग्राम का पाउच है, मैंने पिछले साल खरीद के रखा था ताकि आगे भी काम आ जाए, और अभी काम आएगी। ये देखिए, इसमें बहुत सी बीमारियों में काम आता है ये पहले स्टेज पर। ये देखिए इस साइड CRD लिखा है, तो मैं इसे ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करूँगा। और एक और दवाई है जो कि उसका नाम है ट्रॉक्स, वो डिब्बी आती है, थोड़ी 600-700 रुपये के बीच में आती है, तो वो ज़्यादा मात्रा में होता है, ज़्यादा लेवल पे हो जाता है और ज़्यादा हो जाता है, जिससे कि मुर्गियों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो उसके ट्रीटमेंट से मुर्गियाँ तुरंत कंट्रोल आ जाती है। इसको मैं दूंगा, इसमें सारा कुछ लिखा है, इसमें कितना देना है ये देखिए, प्रिवेंशन। तो मैं ये प्रिवेंशन के लिए दूंगा, और ट्रीटमेंट के लिए 5 ग्राम, जिसकी मात्रा डबल कर देते हैं 5 ग्राम 4 से 5 लीटर में ट्रीटमेंट के लिए। तो मैं इसकी प्रिवेंशन के लिए दूंगा, और अगर कल 2 दिन में अगर ठीक नहीं रहता है तो 3 दिन में कंटिन्यू दूंगा इन्हें 3 ग्राम तक 4 से 5 लीटर में, और इसको चला के रखूँगा ताकि इनका ट्रीटमेंट जल्दी हो जाए। तो मैं बड़ा इनका पिंजरा है जो वो साफ़ करके दिखाऊँगा कैसे साफ़ होगा।
दोस्तों मैंने इसकी सफाई कर दी है ऊपर नीचे, ये देखिए। तो इससे ये होएगा कि आगे कोई बीमारी नहीं आएगी। और वैसे भी हमको 20 दिन 25 दिन 30 दिन पर जैसे ही गंदा हुई इसकी बीट से भर जाए तो इसको साफ़ कर देना चाहिए। मेरी सीआरडी की मेन वजह यही थी। मैं इनको टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड पानी में घोल कर दूंगा और जिससे कि 1-2 दिन में इनको आराम आ जाएगा।